दोस्तों K8 माइक की एक वायरलेस माइक की एक प्रॉब्लम पता चली है कि जब आप ऑडियो रिकॉर्ड करते हो मोबाइल से तो आपकी ऑडियो तो रिकॉर्ड हो जाती है, उसकी वॉइस तो आती है, लेकिन जब आप वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो आपकी उसमें वॉइस नहीं आती। वीडियो तो रिकॉर्ड होती है पर वॉइस नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैंने ढूंढा काफ़ी, तो ढूंढने के बाद मुझे पता चला कि इसके लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। और ये ऐप आपको प्ले स्टोर पर मिल जाता है। इस ऐप का नाम है ओपन कैमरा ऐप। और इस ऐप को आप डाउनलोड करने के बाद से आप इसके सेटिंग में जाइएगा, वीडियो ऑप्शंस में जाइए, वीडियो ऑप्शन में ऑडियो ऑप्शंस में जाइए, ऑडियो सोर्स में जाइएगा। ऑडियो सोर्स में जाने के बाद से आप इसमें एक्सटर्नल माइक का ऑप्शन को अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पे आइए और फिर प्ले स्टोर खोल के उस पर आप ओपन कैमरा सर्च कीजिए। ओपन कैमरा सर्च कीजिए, उसके बाद से जब ओपन कैमरा खुल जाए तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। फिर ओपन कैमरा ओपन कीजिएगा और ओपन करने के बाद इसमें कॉर्नर पे, राइट कॉर्नर पे जो सेटिंग आ रही है उसमें जाना है आपको। फिर उसमें नीचे आइए और वीडियो सेटिंग्स में जाना है आपको। वीडियो सेटिंग्स में जाने के बाद से ऑडियो सोर्स पे जाना है आपको, स्क्रॉल डाउन करके ऑडियो सोर्स में एक्सटर्नल माइक को इनेबल कर दीजिए। उसके बाद से आपकी ऑडियो की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। से जब आप रिकॉर्ड कीजिएगा वीडियो, तो उसमें आपका ऑडियो भी पूरी तरह से अच्छे तरीके से आ जाएगा। फिर आपको ओपन कैमरा ऐप को यूज करके आप वीडियो रिकॉर्डिंग कीजिएगा, जिससे आपका ये वॉइस रिकॉर्डिंग वाली प्रॉब्लम दूर हो जाए। इस ऐप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी ऐप को ढूंढने में। आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन बटन को भी दबाएं। थैंक यू। धन्यवाद।